ओ नो, बेबी को क्या हो गया है? अरे बाप रे, बेबी को क्या हो गया है? देखो जंगली जानवर आकर बेबी को घेर लिया है। किसी को मदद चाहिए। एवेंजर टीम, बेबी प्रॉब्लम में है, चलो आपकी मदद चाहिए। चलो जल्दी जल्दी बैठ के चलो। चलो चलो चलो, जल्दी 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 बैठो, जल्दी जल्दी। बेबी को मदद की जरूरत है, जंगली जानवर आ गया है। चलो जल्दी भगाओ गाड़ी को, बेबी बहुत मुसीबत में है। चलो मारो इन सब लोग को। चलो चलो चलो, इन लोग को मारो आयरन मैन। ठुम, मारो इनको, बहुत मारो। आयरन मैन तो मार दिया। अब यह है स्पाइडरमैन की पावर, ये देखो मार दिया शेर को। और ये है अपन कैप्टन अमेरिका, इसने भी मारा एक को। बहुत अच्छा किया है। और एक और बचा है बब्बर शेर, उसके लिए आएगा अपना हल्क। देखो कितना मार रहा है, मारो उनको। देखो बेबी, हम सबको मार ही रहे हैं। चलो हम बेबी को उतार कर रखते हैं। जंगली जानवरों ने इसको परेशान कर दिया था। आप टेंशन ना ले बेबी, हम इन सबको जंगल छोड़ के आ जाएंगे। चलो चलो, इनको पारी पारी भरते हैं। चलो, दो, और ये तीन, और एक और बचा है, ये है चार, हो गया। चलो हम इन सबको जंगल छोड़ के आते हैं। बार बार आ जाता है नालायक लोग। चलो चलो, हम तो जंगल पहुंच गए और इन सबको जंगल में छोड़ देते हैं। बहुत खतरनाक खतरनाक जानवर है, ये तो बाघ है। और ये क्या है? लेपर्ड। ओ माय गॉड, बहुत खतरनाक जानवर है। और ये है तेंदुआ। ओ माय गॉड, तेंदुआ। चलो छोड़ दिए हम सबको, चलते हैं बेबी के पास। बेबी के पास तो आ गए। चलो सब मिलकर बेबी का रक्षा करो। चलो आप थानोस यहाँ बैठो, स्पाइडरमैन आप वहाँ बैठो, और अमेरिका कैप्टन आप यहाँ बैठो, और ये भी बैठ जाओ यहाँ पर। और हम बेबी को ये दे देते हैं। देखो कितना अच्छा प्यारा झूला है, देखो बेबी कितना अच्छा है। आप इसके साथ खेलो। हम आपके लिए कुछ खाने के लिए लाते हैं। चलो हल्क, चलो जाते हैं हम दुकान खाने के लिए बेबी के लिए। चलो हम तो पहुंच गए। ये देखो दुकान, देखो कितना सारा सारा खाने का चीज़ है। बिस्किट है, पार्ले जी है, कुरकुरे हैं, लेस है। चलो हम दुकान के पास पता करते हैं क्या क्या कितने में मिलते हैं। आपके दुकान के सभी सामान को हम खरीदना चाहते हैं। ओके खरीद लो, लेकिन इसके लिए पैसा लगेगा। ओके, हम तो पैसा लेकर आए हैं, ये लो आपका पैसा, और हम सबको खरीद लेते हैं। चलो हम पहले डालते हैं ये टॉफ़ी और कैंडी, और उसके बाद डालेंगे हम ये लॉलीपॉप। वाह, बेबी तो खुश हो जाएगी देखकर। और उसके बाद डालते हैं हम ये बिस्किट। वाह, गुड डे बिस्किट है। अरे ये तो गाड़ी फुल हो गया। चलो कोई बात नहीं, हमारे पास तो दूसरा गाड़ी है। चलो गाड़ी हम इसमें लोड करते हैं। चलो बिस्किट को लोड करते हैं पार्ले जी को। बेबी का है पार्ले जी। वाह, चलो दो हो गया, तीन हो गया, और ये चार। उसके बाद हम लोग डालेंगे चिप्स के एंड कुरकुरे। कुरकुरे डल गया, और एक चिप्स पैकेट। चलो फुल हो गया हम लोग का, दोनों गाड़ी तैयार हो गया। चलो हम दोनों गाड़ी तो तैयार हो गया। चलो हम इसको फर्स्ट लेके जाते हैं। चलो चलो स्पीड से। अरे ये गिर गया, कोई बात नहीं। चलो हम दूसरा गाड़ी को लेके जाते हैं बेबी के पास। बेबी तो आज खुश हो जाएगी। देखो बेबी, हम लोग आपके लिए कितना सारा खाने का चीज लाए। देखो ये चिप्स है, और ये है कुरकुरे। वाह, और ये देखो बिस्किट है बहुत सारा। चार चार पैकेट है आपके पास। वाह कितना सारा है ना। और देखना दूसरा गाड़ी में और है बहुत सारा खाई। और ये देखो एक और बिस्किट दिख रहा है, चलो इसको भी रख देते हैं। और ये देखो लॉलीपॉप। वाह, चलो आप इस एक को रखो, एक को बाद में खा लेना। देखो कितना सारा चॉकलेट एंड कैंडी है, चलो हम इसको यहाँ रख देते हैं, आप खाते रहना। बेबी तो खुश हो गई। वाह, इसको आप खत्म करो, हम घूम के आते हैं। चलो हम गाड़ी पे बैठ के लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं। बहुत मजा आने वाला है आज के ट्रिप में। चलो देखते हैं क्या क्या मिलता है आगे। चलो हल्क, आप तो सामने में बैठते हो। चलो चलो चलो, देखते हैं आगे क्या है। अरे ये क्या, ये तो जैसे भी है। चलो हम इनके बीच, दोनों के बीच दोस्ती करवाते हैं। चलो आप दोनों दोस्ती कर लो, लड़ाई वड़ाई नहीं होते बच्चे लोग। चलो हम आगे देखते हैं आगे कहते हैं। अरे ओ नो, ये क्या, ये तो स्कूटी है। और किसके ऊपर चढ़ गया था? घोड़े के ऊपर। ओ माय गॉड। चलो हम इसको भी उठा कर यहाँ रखते हैं। स्कूटी, अरे स्कूटी तो गिर रहा है, चलो कोई नहीं, घोड़े को सॉरी बोलो। चलो हम इनको दोनों को दोस्ती करवा देते हैं। चलो लड़ाई मत हो आप दोनों।
चलो हम आगे बढ़ते हैं। अरे ये क्या, यहाँ तो एक और एक्सीडेंट हुआ है, कार और एक टेलीफोन कार है। चलो इसके भी दोस्ती करवा देते हैं। चलो अभी सॉरी बोलो, सॉरी। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। ये तो कुछ एरोप्लेन दिख रहा है। हाँ, एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर, ओ माय गॉड। चलो इसके भी दोस्ती। चलो भाई आप भी सॉरी बोलो, सॉरी। इनके तो दोस्ती हो गई है, फिर हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज क्या मिलता है आगे में। ये क्या, ये तो एक जेसीबी है और यहाँ पर कुछ रेत। चलो हम रेत भर देते हैं जल्दी जल्दी। चलो 1 2 3 4। चलो हम इसको आगे ले जाते हैं और ये गड्ढा पे भर देते हैं। चलो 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 चलो, खाली करो, गड्ढे को डालो। अरे ये तो गड्ढे में पूरा घुस गया है रेती। ओ माय गॉड। चलो कोई नहीं, हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो गड्ढे में कुछ गिरा है। चलो इसका मदद करना होगा। चलो हम मदद के लिए, हाँ चलो इससे मदद करते हैं, बाहर निकालते हैं। पहला कौन निकलेगा? वो निकल गया, फायर ब्रिगेड कार। और दूसरा है एम्बुलेंस। वाह, ताली बजाओ बच्चे लोग, देखो कितना प्यारा है ना। चलो हम अब आगे बढ़ते हैं। अब तो हम जंगल तरफ आ गए हैं। ओ ये तो ट्रैक्टर है, जंगल से कुछ लकड़ी लेने आए। चलो हम लकड़ी डाल देते हैं ट्रैक्टर के ऊपर और उसको खाली कर देंगे वहाँ पर। चलो गाड़ी तो लोड हो गया। चलो अब उसको हम खाली करते हैं यहाँ पर। देखो हम तो पहुँच गए उसके स्थान पर और ये गाड़ी खाली कर दिए। फिर हम आगे बढ़ते हैं, आगे क्या मिलता है हम आपको दिखाते हैं बच्चे लोग। ओह माय गॉड, ये तो शॉपिंग मॉल है, कितना सारा खिलौने हैं। चलो हम आपको पारी पारी दिखाते हैं। ये देखो, ये कार और ये बाइक, सुपर बाइक। ओह माय गॉड, कितना अच्छा है ना। और ये देखो देखो, स्पाइडरमैन डफली वाले, वाह कितना बजा रहा है, डुंग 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 डुंग। ये देखो। चलो हम इसको यहाँ रखते हैं, फिर आपको दिखाते हैं ये ऑटो, सीएनजी ऑटो। कितना प्यारा ऑटो है, बच्चे लोग बैठे हैं इसमें। वाह कितना प्यारा येलो कलर का है अपना स्कूटी। वाह, और ये देखो, ये डॉगी है, कितना प्यारा क्यूट सा डॉगी है। वाह, और ये देखो, ये तो हेलीकॉप्टर है। चलो चलो इसको उड़ा देते हैं। नहीं, यहाँ पर तो नहीं उड़ पाएगा, चलो इसको हम बाद में उड़ाएंगे। और ये देखो एलिफेंट, देखना कितना पैर हिलाता है। वाह, कितना आवाज भी कर रहा है ना अभी, लेकिन हम इसको चला के नहीं दिखाएंगे, बाद में दिखाएंगे। चलो इसको बंद कर देते हैं अभी, फिर परेशान करने लगेगा। चलो आप सीधा हो जाओ, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखो एक और है एरोप्लेन, कितना अच्छा है ना। वाह, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे क्या मिलता है। ये वाह, कितना अच्छा अच्छा पक्षी है रे बाबा, कितना अच्छा अच्छा आवाज देता है। वाह वाह वाह, कितना प्यारा प्यारा है। चलो अब हम आगे देखते हैं। वाह, कितना क्यूट क्यूट बेबी है, ओले। चलो हम इसको भूख लगी होगी, चलो हम इस दूध को दे देते हैं। आप दोनों पाली पाली करके पी लेना बच्चे लोग। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अरे ये तो ट्रेन का पटरी है। वाह, कितना अच्छा ट्रेन है ना। वाह, 3 डब्बे हैं और अंदर एक साइकिल है और एक झूला है। चलो हम ट्रेन को चालू करते हैं और देखो ट्रेन तो चलने लगी। वाह, कितना प्यारा ट्रेन है ना। और देखो अंदर में साइकिल है और एक झूला है, उसको हम आपको दिखाएंगे, देखना कितना प्यारा प्यारा है। ट्रेन तो बहुत बढ़िया स्पीड से चल रहा है। देखो ये साइकिल कितना प्यारा है और ये झूला देखो, कितना अच्छा झूला है ना। चलो अच्छे से तो चल नहीं पा रहा है, लेकिन हम इसको बाद में दिखा देंगे। चलो अब हम चलते हैं अपना घर बेबी के पास। हम आ गए। बीके टॉयज को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को दबा दो। ओके गाइस, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।